अंडे खाने वाला सांप। सुंदरवन के जंगल में एक सांप ने आतंक मचा रखा था। वो हर मासूम पक्षी के अंडे खा जाता था। कालू कौवे, अगर अपने बेटे जग्गू की खैरियत चाहते हो तो ये अंडे मेरे हवाले कर दो, वरना। पापा मुझे बचाओ, सांप ने बहुत जोर का पकड़ रखा है, ये मुझे मार डालेगा, बचा लो पापा। कौवा तो अपने बेटे को इस हाल में देख नहीं पा रहा था। गौरी, इसकी बात मान लो, अगर इसने हमारे बेटे जग्गू को कुछ कर दिया तो हम कहाँ जाएंगे। कालू कौवे ने मजबूरन अपने अंडे सांप को दे दिए। सांप ने जग्गू को छोड़ दिया और अंडे लेके वहाँ से चला गया। किसी भी पक्षी को डरा के अंडे वो ऐसे लेके जाता था जैसे बादशाह अपने सर पे ताज रख के चलता हो। कालू जी, ये आपने क्या किया? हमारे अंडे उस गंदे सांप को क्यों दे दिए? गौरी, फिर मैं क्या करता? अगर वो हमारे जग्गू को मार देता तो क्या हम ये देख सकते थे? सांप तो हर रोज कई सारे पक्षियों के अंडे छीन के खा जाता था। अंडे खाने के बाद इतना पेट भर जाता कि उससे कहीं चला भी नहीं जाता था। हाय, ये नन्हे नन्हे पक्षियों के ताजा ताजा अंडों की खुशबू, मजा ही आ गया। फिक्र मत करो अंडो, मैं तुम्हें छोड़ के कहीं नहीं जा रहा। सुबह नाश्ते में तुम्हारा ही ऑमलेट बना के खाऊंगा। जंगल के सारे पंछी बहुत डर गए थे। कोई भी अपने घोंसले से जरा भी दूर न जाता। ना दाना खाते थे, ना पानी पीने जाते थे। बस हर वक्त अपने अंडों की हिफाजत करते रहते थे। रानी और बंटी भी कई दिनों से अपने घर का दरवाजा बंद करके बैठे हुए थे। बंटी जी, ऐसा कब तक चलेगा? आखिर हमें कुछ खाने पीने का इंतजाम भी करना होगा। हाँ रानी, मैं भी यही सोच रहा था। अब तो घर का सारा राशन भी खत्म हो गया है। कई दिनों से हमने खाना भी नहीं खाया। इतना बोल के बंटी दाने की तलाश में घर से चला जाता है और रानी चिड़िया अंडों के पास रहती है। पर तभी वहाँ वो सांप भी आ जाता है। ये ताजा ताजा अंडों की खुशबू, कमाल कर दिया। ये तो यहीं से आ रही है। ओह, तो दरवाजा बंद करके रखा है। अब देखो मेरा कमाल। 1 मिनट में दरवाजा ना खुलवाया तो कहना। अरे बचाओ कोई, मुझे बचाओ, मेरी मदद करो। जंगल के पक्षियों, मेरी मदद करो, ये मुझे मार डालेगा। ऐसे वो सांप तो नन्हे पक्षी की आवाज निकालने लग जाता है। अरे, ये तो नन्हे पक्षी की आवाज लगती है। लगता है वो किसी मुसीबत में है। एक काम करती हूँ, दरवाजा खोल देती हूँ, कम से कम उसकी जान तो बच जाएगी। जैसे ही चिड़िया रानी दरवाजा खोलती है, तभी वो खतरनाक सांप घर के अंदर आ जाता है। अरे सांप, देखो, तुम मेरे अंडों को कुछ मत करना। तुम्हें जो चाहिए वो ले लो, लेकिन मेरे अंडे छोड़ दो। हा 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 हा। चिड़िया रानी, मुझे तुम्हारे अंडों के अलावा कुछ नहीं चाहिए। चिड़िया के लाख रोड़ने पीटने के बावजूद उस सांप ने वो घोंसला अपने सर पे उठाया और बादशाह की तरह चल पड़ा। अरे, हम जंगल के पक्षियों पे इतनी बड़ी मुसीबत आ गई है। ये जंगल के राजा हमारी मदद क्यों नहीं करते? हाँ, वो सांप तो बहुत जालिम है। उसने मेरे अंडे भी खा लिए हैं। अरे, उस जालिम सांप ने हमारे अंडों के साथ साथ बादशाह को भी नहीं छोड़ा। उसने तो छोटे राजा को भी खा लिया। उसी वक्त मीनू चिड़िया भी दूसरे जंगल से अपने 2 अंडे लेके आ जाती है। अरे मीनू चिड़िया, तुम क्यों आ गई? तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। अरे पक्षियों, ये तुम क्या कह रहे हो? मैं यहाँ क्यों नहीं आ सकती? आखिर ये मेरा भी जंगल है। फिर सारे पक्षी मीनू चिड़िया को सारी बात बता देते हैं। शाम में मीनू चिड़िया जब नदी पर पानी पीने गई तो देखा कि वो जालिम सांप तो नन्हे नन्हे अंडों को कैसे बेदर्दी से खा रहा था। अरे, इसका मतलब वो पक्षी बिल्कुल ठीक कह रहे थे। ये सांप तो बहुत खतरनाक है। हमें जल्द ही कुछ करना होगा। टूनी चिड़िया फौरन से कालू कौवे के पास जाती है और उसे अपना आइडिया बता देती है।
कालू कौवा भी उसकी मदद के लिए तैयार हो जाता है। कालू कौवा भी टूनी चिड़िया के पीछे पीछे अपना कुल्हाड़ा उठाए चलता जा रहा था। सांप ने बहुत ज्यादा अंडे खा लिए थे। अब उसका पेट भी भर गया था, लेकिन हमेशा की तरह कुछ अंडे बाकी रह गए थे, इसलिए वो वहीं पर उनके पास बैठ जाता है। मीनू चिड़िया सामने से आके सांप को अपनी बातों में लगा लेती है। अरे क्या चिड़िया, तुम मेरा डिनर बनने आई थी शायद। अफसोस, पर तुम्हारी किस्मत इतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि मेरा पेट भर गया है। बहुत मजे मजे के अंडे थे। अब तुम एक काम करना, सुबह आके ट्राई करना, शायद तुम्हारा लक चल जाए। कल शायद मेरा तंदूरी चिड़िया खाने का मन कर जाए। तुम आके एक बार ट्राई कर लेना। अरे ये तो अभी पता चल जाएगा कि किसकी बारी आई है और किसकी बारी नहीं। क्या मतलब है तुम्हारा चिड़िया? तभी कालू कौवा पीछे से आके कुल्हाड़ी से सांप पे वार कर देता है और सांप के 2 टुकड़े हो जाते हैं। सांप तो मौके पे ही मर जाता है। अब जंगल के तमाम पंछी हंसी खुशी फिर से रहने लगते हैं, क्योंकि अब उन्हें किसी सांप का कोई डर नहीं था।